नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा बुरा। दोस्तों, आज हम आपको सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्या को दूर करने वाले कुछ लाभकारी अभ्यास बताएंगे। दोस्तों, मौसम बदलते ही अक्सर सभी वर्ग के व्यक्तियों में सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों, खांसी चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, बहुत अधिक कष्ट देती है। आप योगासनों और ब्रीदिंग अभ्यासों के नियमित प्रैक्टिस करने से इन समस्याओं को दूर कर सकते हैं और फिट और हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। दोस्तों, सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या को दूर करने के लिए हम करेंगे उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम को करने के लिए आपने ऐसे ही पद्मासन, सुखासन, किसी भी आरामदायक आसन पर ऐसे कमर गर्दन बिल्कुल सीधी करते हुए बैठ जाते हैं। उज्जाई प्राणायाम में आपने अपने गले को टाइट करके फिर सिकोड़ कर गले को श्वास अंदर खींचना, आवाज करते हुए श्वास को अंदर खींचना होता है। श्वास अंदर भर ली, अंदर भरने के बाद आपने अंदर ही रोक लेते हैं और अपनी ठोड़ी को ऐसे अपनी कंठकूप पे ऐसे सीधे लगाते हैं। कुछ देर श्वास को रोक कर रखते हैं यथाशक्ति, और जब हो आपने ऐसे अपनी गर्दन सीधी करनी है और अपने राइट हाथ को ऐसे उठाकर राइट नॉस्ट्रिल को बंद कर लेफ्ट से धीरे धीरे श्वास को बाहर छोड़ देते हैं। ऐसे ही इस अभ्यास को आप स्टार्टिंग में 7 से 11 बार प्रैक्टिस करें, फिर इसका अभ्यास क्रम बढ़ाकर आप 5 से 10 मिनट नियमित प्रैक्टिस कीजिए। इस अभ्यास को एक बार प्रैक्टिस कर ले। सबसे पहले आपने ऐसे ही बैठ जाते हैं और गले को टाइट करके फिर सिकोड़ कर गले को आवाज करते हुए श्वास को अंदर खींचना होता है। इसमें आपने गले से आवाज करते हुए श्वास को अंदर खींचना होता है। ऐसे श्वास अंदर भर ली, अंदर भरने के बाद अंदर ही रोक ली, फिर अपनी ठोड़ी को ऐसे अपने कंठकूप में ऐसे लगा लेते हैं। जितनी देर आप श्वास को रोककर रख सकते हैं, रोक कर रखें। और जब आपका श्वास छोड़ने का मन हो, आपने अपने राइट हाथ को ऐसे ऊपर उठाना है, राइट नॉस्ट्रिल को बंद कर लेफ्ट से श्वास को धीरे धीरे बाहर छोड़ देते हैं। फिर अपनी ठोड़ी को ऐसे अपने कंठकूप में ऐसे लगा लेते हैं। जितनी देर आप श्वास को रोककर रख सकते हैं, रोक कर रखें। और जब आपका श्वास छोड़ने का मन हो, आपने अपने राइट हाथ को ऐसे ऊपर उठाना है, राइट नॉस्ट्रिल को बंद कर लेफ्ट से श्वास को धीरे धीरे बाहर छोड़ देते हैं। अभ्यास हम करेंगे मत्स्यासना योग। सबसे पहले आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने हिप्स के नीचे से ऐसे रख लेते हैं और फिर ऐसे अपने सिर को ऐसे मोड़ लेते हैं। आपके दोनों पैर बिल्कुल सीधे, पंजे ऐसे आगे की तरफ तने हुए हों। 2 मिनट से लेकर 5 मिनट तक ऐसे ही सरल मत्स्यासना योग की पोजीशन पर रहें। यह अभ्यास हमारे गले में संक्रमण, गले में टॉन्सिल्स, सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या को दूर करने वाला बहुत ही अच्छा और सरल अभ्यास है। नॉर्मल ब्रीदिंग। इस अभ्यास को करने से हमारी श्वास प्रक्रिया बेहतर होती है और फिर धीरे धीरे सीधे। ऐसे ही इस अभ्यास को आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद हम इसी मत्स्यासना को पद्मासन लगाकर प्रैक्टिस करेंगे। अपने राइट पैर को ऐसे लेफ्ट थाइस के पास और लेफ्ट पैर को उठाकर राइट थाइस के पास आपने रख लेते हैं। ऐसे पद्मासना की पोजीशन पर आते हैं और फिर ऐसे अपने दोनों हाथों को कंधों के पास रखते हुए ऐसे अपने सिर को ऐसे मोड़ लेते हैं और अपने दोनों हाथों से ऐसे अपने घुटनों को पकड़ लेना है। अपने दोनों अंगूठों को ऐसे पकड़ लेते हैं। 2 मिनट तक ऐसे ही मत्स्यासना की पोजीशन पर रहें। अपना समस्त ध्यान आपने अपने श्वासों के आवागमन पर रखना होता है और फिर सीधे। ऐसे ही इसे आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए।
के लिए अब हम करेंगे हलासना। सबसे पहले ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने थाइस के पास ऐसे रख लेते हैं। श्वास अंदर भरते हुए अपने दोनों पैरों को ऐसे 90 डिग्री के एंगल में ऐसे उठाते हैं। कुछ देर ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं और फिर इसके बाद आपने ऐसे अपने दोनों पैरों को ऐसे ऊपर ले जाते हैं और ऐसे अपने पंजों को जमीन पर स्पर्श करा लेते हैं। आपके दोनों पैर बिल्कुल सीधे और पंजे ऐसे जमीन को स्पर्श कर रहे हों। तो 2 मिनट से लेकर 5 मिनट तक ऐसे ही थलासना योग की पोजीशन पर रहें। ऐसे अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने घुटनों के पीछे से या फिर ऐसे अपने हाथों को ऐसे इंटरलॉक करके ऐसे रख लेते हैं और फिर धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। ऐसे ही इस हलासना को आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए। अब हम करेंगे कर्णपीड़ासना। कर्णपीड़ासना एक ऐसा अभ्यास है जिसे करने से नाक, कान, गले से जुड़े सभी विकार दूर होते हैं। इस अभ्यास को आप 5 से 10 मिनट नियमित अपनी दिनचर्या में शामिल कीजिए। पहले आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने थाइस के पास ऐसे रख लेते हैं। श्वास अंदर भरते हुए अपने दोनों पैरों को ऐसे 90 डिग्री के एंगल में ऐसे उठा लेते हैं। कुछ देर ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं और इसके बाद आपने अपने शरीर का समस्त भार अपने कंधों पर ऐसे रखते हुए ऐसे शोल्डर स्टैंड की पोजीशन पर आना है। दोस्तों, जब आप इस अभ्यास को प्रैक्टिस करोगे तो खुद ही फील करोगे कि इस अभ्यास को करने से हमारे शरीर में श्वसन प्रक्रिया बेहतर हो रही है और यह अभ्यास हमारे गले पर लाभकारी प्रभाव डालता है। ऐसे ही 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट तक ऐसे ही शोल्डर स्टैंड की पोजीशन पर रहते हैं और फिर धीरे धीरे ऐसे अपने पैरों को ऐसे पीछे ले जाते हैं। ऐसे हलासना की पोजीशन पर आते हैं। आपके दोनों पैर बिल्कुल सीधे और पंजे जमीन को स्पर्श कर रहे हों और फिर इसके बाद आपने अपने घुटनों को ऐसे अपने कानों के समीप लगाने की कोशिश करते हैं। और फिर धीरे धीरे ऐसे सेंटर में आ जाते हैं।